सुबह का समय है और पक्षियों की मधुर चहचहाहट के साथ आज हम आपको हमारे खेत में टमाटर की लगी हुई फसल से रूबरू करवा रहे हैं। हमने अपने खेत में जो टमाटर लगाए हैं उसको लगाए हुए लगभग 40 दिन हो चुके हैं। टमाटर के पौधों पर फूल आना शुरू हो गए हैं और लगभग 70 दिन बाद इसमें टमाटर पकने शुरू हो जाएंगे। फिर पके हुए टमाटर को तोड़कर हम सब्जी मंडी शिमला में बेचने के लिए ले जाएंगे। इस तरह हमारे गांव में कई तरह की फसलें लगाई जाती हैं ताकि हम अपनी आर्थिकी को मजबूत कर सकें और अपना जीवन यापन आसानी से कर सकें।